वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों ये है नागन चौरंगी का ब्रिज सामने, जहाँ पर पानी का इतना झमगट्टा खड़ा हुआ है कि ट्रैफिक सारी जो है ना कोने कोने से चल रही है, सारी आपको कोने कोने से चलती हुई नज़र आ रही है। बड़ी बड़ी गाड़ियाँ गुजर रही हैं और यहाँ पर पानी का वो दबाव है कि आप देख सकते हैं कि क्या सूरत हाल है। बड़ी बड़ी गाड़ियाँ भी बंद हो गई हैं, मुझे भी कपड़े जो है ना ऊपर करने पड़ेंगे। नागन के इलाके की हम जा रहे हैं ऊपर नागन की तरफ। ये देखें, हमने भी अपना बहुत बुरा हाल किया हुआ है। नागन की तरफ मौजूद है और ये देखें कितना जो है ना, मैं एक तो हिल भी रहा हूँ और ऊपर से जो है ना यहाँ पर ट्रैफिक नहीं चल रही है, ट्रैफिक कोने पे चल रही है क्योंकि यहाँ पर जो है ना पानी बहुत है। देखें तो हो रहे हैं, लेकिन नालों का क्या हाल है? हाँ, ये नालों का तो हाल हो रहा है। हाँ, ये अभी हमारी गाड़ी बंद हो जाएगी। हाँ। कैसा लग रहा है? VIP लग रहा है भाईजान। ओके। बहुत जबरदस्त। ओहो दोस्तों, कैसा लग रहा है? महसूस हो रहा है जबरदस्त। ये है नागन का इलाका और हाँ, आपकी गाड़ी तो बंद ही नहीं होती है। गाड़ी वाला यही गाड़ी चल रहा हो।
नौजवान यहाँ पर अपनी मदद आपके तहत ट्रैफिक को कंट्रोल कर रहे हैं। इनसे पता करते हैं। तो हाँ सर, ये आप जो ना आपकी कोई मोटरसाइकिल बंद हुई थी या क्या हुआ था? ट्रैफिक को कंट्रोल कर रहे हैं आप, अच्छा लग रहा है मुझे तो। सर हम इलाका मकीने क्या करें, इंतजामिया गायब है, हमें ही काम करना पड़ रहा है। क्या करें? यहीं से वीडियो का करते हैं एंड और चलाते हैं अपनी लाइव वीडियो इंशाल्लाह ताला, यहीं से लाइव करते हैं ऑन। बोलो बताओ।